भैया बुलेट आई अपने द्वारा भाई काम होना आई थी भैया। तो भाई इसका ऑयल पंप काम नहीं कर रहा भाई, इंजन ऑयल नीचे तो ऊपर नहीं जा रहा भाई, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम क्या है भाई एक बार दिखावांगे। वैसे तो घूम रहा है, लग रहा है कि भाई ओके है, लेकिन भाई दिक्कत क्या है एक बार ये देखो। ये मैंने पकड़ लिया ऑयल पंप भाई प्लास के साथ, ये फ्री घूम रहा है भाई। ये देखो यह चीज़ नहीं घूम रही लेकिन गरारी घूम रही है। एक बार इसमें दिखावांगे आप तो नज़दीक तक दिक्कत क्या है भाई इसमें। तो भाई ये देखो एक बार इसका सुराख गोल होया पड़ा है भाई, और इसका गोल नहीं है भाई, इसका कटाड़ा सुराख है। और भाई इसकी वजह से या काम नहीं कर रहा था ऑयल पंप बाइक का, इसकी वजह से तेल नहीं उठा रही थी। तो भाई किसी मैकेनिक पे इसने पहले करवाई होगी या यो एल्फी के साथ चिपका रखा है भाई। ये देखो एक बार नजदीक से दिखा भाई, यो एल्फी लगा रखी भाई किसी मैकेनिक ने, जित भी इसने पहला काम कराया होगा और जुगाड़ बना रखा है। तो भाई इन जुगाड़ा तो बचा करो, जुगाड़बाजी मत करा करो भाई जेनुइन काम करा करो मेरे भाई, इतनी महंगी करारी भी नहीं है, जेनुइन काम कराओ भी, गाड़ी की लाइफ बढ़िया रहेगी। धन्यवाद भाई।